यूनिकॉर्न BS4 ओल्ड मॉडल है। इसमें हम वाइट लाइट की वायरिंग करेंगे। बहुत ज़्यादा आसान है, एकदम इजी है। एक वायर से किसी वायर को काटने की ज़रूरत नहीं। वाइट सॉकेट में से पीले वायर को बाहर निकाल लेंगे किसी नोकीली चीज़ की मदद से। स्विच के मेन वायर ब्लैक और रेड वायर में इस वायर को हम ज्वाइन कर देंगे और ये हमारी वायरिंग कंप्लीट हो गई। अच्छी से टेपिंग कर देंगे उस पर। उसके बाद हम हेडलाइट लगाएंगे और चेक कर लेंगे। जल्दी दे भाई। दे रहा था वो। ये हो गया हमारा हेडलाइट चालू। अगर हम डायरेक्ट